हाय, दिस इज़ नादिया। आज हम आपको देसी चिकन बनाने का तरीका सिखाएंगे और इसके साथ ही इसको साफ़ करने का तरीका भी सिखाएंगे कि इसके ये पर कैसे रिमूव होते हैं। ठीक है, तो आज हम आपको ये सिखाएंगे। इसके लिए हम बॉयल पानी का यूज़ करेंगे और इस पर इतना पानी डालेंगे कि ये पूरी तरह कवर हो जाए ताकि पर इजीली रिमूव हो जाए। इसको हम साइड बाय साइड करेंगे ताकि ये अच्छी तरह भीग जाए। इसको हमने कुछ टाइम के लिए बॉयल पानी में रखा था। आप देख रहे कितना इजीली ये साफ़ हो रहा है। ये आप देखें। अब हम ये दूसरा साइड साफ़ करेंगे। ये देखिए कितना इजीली साफ़ हो रहा है। ये साफ़ हो चुका है, लेकिन इस पर बहुत थिन बाल है। इसको हम फर्दर आग से साफ़ करेंगे। ये देखिए, अब हम इस तरीके से वो जो थिन बाल थे वो साफ़ करेंगे। इस तरीके से वो बिल्कुल साफ़ हो जाएंगे। आप ये तरीका ज़रूर इस्तेमाल करें। ये बिल्कुल साफ़ हो चुका है, आप देख सकते हैं। अब हम इसको इस साइड से काट लेंगे और इसके अंदर इंटेस्टाइन, लिवर वो सब निकाल के इसको तकरीबन 15 मिनट तक बॉईल करेंगे। फिर इस पर मसाले लगा के इसको तकरीबन हम 30 मिनट तक ओवन में पकाएंगे। हमने इसको साफ धो लिया है। अब इसको हम इतने बड़े से देचकी में बॉईल कर लेंगे। ये हम अब बॉईल कर रहे, इतना पानी यूज़ करें कि ये बिल्कुल कवर हो जाए। इसके साथ हम ये लहसुन डाल रहे हैं ताकि इसकी ये स्मेल चेंज हो जाए, और इसके साथ नमक डालेंगे। 15 मिनट कंप्लीट हो चुके हैं और चिकन भी अच्छी तरह बॉयल हो चुका है। अब हम इसको निकाल के इस पर मसाले लगाएंगे। बॉयल करने के बाद अब हम इसको कट लगाएंगे। ठीक है, कट लगाने के बाद अब हम इस पर मसाले लगाएंगे। इसके लिए हम जिंजर और लहसुन का पेस्ट, रेड चिली, कुरमा मसाला, नमक और ग्रीन चिली और जिंजर को हम अंदर साबित डालेंगे। अब हम रेड चिली लगाएंगे सबसे पहले, जहाँ जहाँ हमने काट लगाए हैं उस पर। इसके बाद अब लहसुन और जिंजर का पेस्ट जहाँ जहाँ हमने कट लगाए हैं वहाँ पर लगाएंगे। रेड चिली और जिंजर का पेस्ट हमने अच्छी तरह लगा लिया है। अब इसके बाद हम कुरमा मसाला लगाएंगे, जहाँ जहाँ हमने कट लगाए हैं वहाँ पर।
और लास्ट में नमक। सारे मसाले अच्छी तरह लग चुके हैं। अब इसके बाद हम ग्रीन चिली और जिंजर इसके अंदर यूज़ करेंगे। और लास्ट में हम इस पर विनेगर डालेंगे। विनेगर के अंदर हमने फ्रूट कलर यूज़ की है। अब चिकन अवन में पकाने के लिए बिल्कुल रेडी है। इसके साथ हमने टमाटर और ऑनियन और ग्रीन चिली भी साइड पे रखा है और लास्ट में हम ऑयल डालेंगे। और विनेगर में जो हमने फ्रूट कलर यूज़ किया था, आप देखें इससे चिकन का कलर कितना मज़े का आया। अब ये अवन में पकाने के लिए रेडी है, तकरीबन 30 मिनट के लिए। हमने देसी रोस्ट चिकन के साथ सिंधी बिरयानी भी बनाई है। इसका तरीका मैं आप लोगों को अगले वीडियो में बताऊंगी। आप भी देसी रोस्ट चिकन के साथ चावल ज़रूर पकाएं, अपने तरीके से पकाएं। 30 मिनट के बाद हमारा देसी रोस्ट चिकन बिल्कुल रेडी है। आप इसको घर में ज़रूर ट्राई करें। हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। ओके, अल्लाह हाफिज़।